हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू अवर एजी टेक चैनल। आज की वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आप लोगों के अंदर आईफोन की जो कॉल्स हैं वो सिर्फ स्पीकर पे ही सुनाई दे रही हैं तो आप उसको कैसे फिक्स कर सकते हो। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप लोगों को आ जाना है अपने आईफोन की सेटिंग्स के अंदर एंड देन आप लोगों को यहाँ पे आके स्क्रॉल डाउन कर लेना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद होम स्क्रीन के नीचे या वॉलपेपर के बिल्कुल ऊपर आपके सामने एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन शो रहा होगा। सिंपल आपको इसके ऊपर टैप करना है और इसके ऊपर टैप करने के बाद आपको यहाँ पर फिजिकल एंड मोटर वाले सेक्शन में फर्स्ट ऑप्शन मिल रहा होगा टच का। सिंपल आपको इस टच के ऑप्शन के ऊपर टैप करके इसके अंदर आ जाना है और इसके अंदर आने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करके सबसे लास्ट आपके सामने ऑप्शन होगा कॉल ऑडियो राउटिंग का। सिंपल आपको इसके अंदर आना है और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मेरा ब्लूटूथ हैंडसेट के ऊपर हुआ है और बहुत सारे लोगों का आपका स्पीकर के ऊपर हुआ होगा। तो सिंपल आपको क्या करना है, आप लोगों को यहाँ पर आकर ऑटोमेटिक के ऊपर टैप कर देना है और इसको ऑटोमेटिक के ऊपर सेट कर देना है। अब जब आप लोगों को ज़रूरत स्पीकर की पड़ेगी तो ये स्पीकर के ऊपर कन्वर्ट हो जाएंगे। अगर आपको ज़रूरत ब्लूटूथ हेडसेट के ऊपर पड़ेगी तो ये ब्लूटूथ हेडसेट के ऊपर हो जाएंगे। आई होप ये वीडियो आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। प्लीज़ डू सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल फॉर मोर वीडियोज़। बाय बाय।